रहते हैं, हमारे दांत मैक्सिला पे रहते हैं। ये ग्रीन कलर दिखाई दे रहा है, इसको मैक्सिला है। देख लो, सब काम आएगा क्योंकि एरिया वाइज एरिया आपको समझ में आना चाहिए कौन सा चीज कहाँ पे। क्या नाम बताए सर? मैक्सिला। सर ये ऐप शेयर करेंगे ना सर आप? हाँ, ठीक है। ये मैंडिबल, तो जॉ को हम मैंडिबल करते हैं, ठीक है।